अरे भैया ये क्या है? बलून किट है वो। बलून किट मतलब उसमें अलग अलग शेप के बलून आते हैं। टोटल 1000 बलून है उसमें। 1000 बलून एक साथ मजा आ जाएगा। अले दिल देता बलून दूसरा फुलाता हूँ। अले ककड़ी देता बलून और भी फुलाता हूँ। हैप्पी बर्थडे वाला बलून अब जल्दी जल्दी एक साथ थाले फुलाता हूँ। ऑफिस का काम कर करके सर दुखना आ गया। अरे इतने सारे बलून किसने फुलाए? मम्मी पापा